नमः शिवाय। ॐ नमः शंभवाय च मयोभवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। भव्य हिमालय के हृदय में बर्फ से ढकी चोटियों के बीच शाश्वत अस्तित्व भगवान शिव का निवास है। विनाश और पुनर्जनन के देवता आज हम इस शक्तिशाली भगवान के एक आकर्षक पहलू पर प्रकाश डालते हैं। उनका नृत्य जिसे तांडव के नाम से जाना जाता है, तांडव या शिव का लौकिक नृत्य दिव्य लय और सुंदरता की अभिव्यक्ति से कहीं अधिक है। यह सृजन और विनाश, जीवन और मृत्यु के मूलभूत चक्रों का प्रतीक है। आइए अब इसके अर्थ, महत्व और शक्ति को जानें। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव ने 7 बार तांडव किए थे, जो कि इस प्रकार है: संध्या तांडव, उमा तांडव, गौरी तांडव, कालिका तांडव, उर्ध्वा तांडव, त्रिपुरा तांडव, संहार तांडव। तांडव शब्द तंडु ऋषि से लिया गया है, जिन्हें शिव ने यह उग्र नृत्य सिखाया था। लेकिन यह नृत्य क्या दर्शाता है? तांडव एक दिव्य कला रूप है, जो सृजन और विघटन, जन्म और मृत्यु के ब्रह्मांडी चक्र का प्रतीक है। जैसे ही भगवान शिव नृत्य करते हैं, वे अविद्या या अज्ञान को रौंदते हैं, आत्मा को भौतिक संसार के बंधनों से मुक्त करते हैं। क्या आपने उनके हाथ में डमरू देखा है? इस डमरू की प्रत्येक थाप समय के बीतने, सृजन और विनाश की ओर अपरिहार्य कूच का प्रतीक है। और उनके दूसरे हाथ में जलती हुई मशाल, यह ज्ञान और आत्मज्ञान का प्रतिनिधित्व करता है, अंधकार और अज्ञान को दूर करता है। शिव की तीसरी आँख, जिससे विनाश की आग निकलती है, बुराई और अज्ञान को खत्म करने की शक्ति का प्रतिनिधित्व करती है। पूरे भारत में तांडव को अनगिनत मंदिरों और कला रूपों में प्रतिष्ठित और चित्रित किया गया है। यह नृत्य सिर्फ एक प्रदर्शनी नहीं है, बल्कि ब्रह्मांड के कभी न खत्म होने वाले चक्र का एक शक्तिशाली अनुस्मारक है। तो आप देखिए, तांडव सिर्फ एक नृत्य से कहीं अधिक है। यह ब्रह्मांड की लय है, जीवन और मृत्यु की धड़कन है, सृजन और विनाश का नृत्य है। यह दैवी प्रदर्शन में समाहित लौकिक सत्य है। इस ज्ञानवर्धक यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह चलचित्र अच्छा लगा और आप ऐसी और रहस्यमयी कहानियों के बारे में जानना चाहते हैं, तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें तथा अपने विचार धाराओं को कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही आध्यात्मिक चलचित्र प्रस्तुत करवाते रहें। तब तक के लिए शुभम भूयात्।